गाइस आज हम साइलेंसर कंपैरिजन करने वाले हैं BS3 वर्सेस BS6 VW इंदौर साइलेंसर के। ये अभी हमने स्टार्ट कर दी BS3 कार्बोरेटर इलेक्ट्रा। EFI का यही लोचा है, RPM हाई होने के वजह से साउंड कंटिन्यू आएगा। आप नॉर्मल बुलेट चलाओगे रोड पे तो आपको प्रॉपर डुक डुक फील देगा, क्योंकि जब चलते समय RPM इसका कंट्रोल में आ जाता है और साउंड आपको डुक डुक देगा। सो BS3 हो, BS4 हो, BS6 हो या फिर ओल्ड बुलेट हो, सारे बुलेट्स के लिए हमारे पास VW साइलेंसर अवेलेबल है। तो आप दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज कीजिए और आप घर बैठे ये साइलेंसर आप मंगा सकते हैं।